الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. آج یہ ہمارا درس جو ہے وہ گناہوں کی زندگی ذلت کا راستہ ہے، تو اس کا آج آٹھواں حصہ ہے، جس طرح ہم نے پہلے آپ ساتھیوں کو بتایا تھا کہ گناہوں کی وجہ سے انسان عام طور پر اور خاص طور پر مسلمانوں کی زندگی کے اندر بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں، چاہے وہ قلبی ہوں، عملی ہوں یا سوچ کے ہوں. آج جو درس ہے وہ یہ کہ گناہ جو ہیں وہ انسان کی زندگی سے برکت کو ختم کر دیتے ہیں، اور چاہے وہ برکت جو ہے وہ عمر کی ہو، وہ رزق کی ہو، وہ علم کی ہو، وہ وقت کی ہو، وہ عمل کی ہو یا اطاعت کی ہو. تو علماء کہتے ہیں، امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، جو سب سے اہم ترین برکت ہے انسان کی زندگی میں وہ وقت کی، رزق کی، علم کی، عمل کی اور اطاعت کی ہوتی ہے. اگر یہ چیزیں نہ رہیں گناہوں کی وجہ سے ان کے اندر پھر برکت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. یعنی زندگی میں، عمر میں، رزق میں، علم میں، عمل میں اور اطاعت کے اندر. اور یہ بات یاد رکھیں کہ اطاعت کے اندر جو ہے برکت، علم کے اندر برکت اور عمل کے اندر برکت، وہ یہ ہوتی ہے کہ مسلمان کو اطاعت کے راستے کے اوپر لگا دیا جاتا ہے، یا پھر آپ یوں کہیں کہ اس کے لیے اطاعت کے راستے اور خیر کے جو کام ہیں بہت آسان ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے اندر برکت ہی برکت ہے. لیکن اگر انسان گناہوں کے اندر مبتلا ہے تو پھر یہ برکتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ شیطان کے راستے پہ چلا جاتا ہے، اور انتہائی مصیبت اس کی زندگی کے اندر جو ہے مصیبتیں بھر جاتی ہیں تو آپ من جملہ یہ کہیں کہ مسلمان کی دنیا اور آخرت کے اندر گناہوں کی وجہ سے برکت ختم کر دی جاتی، ختم ہو جاتی ہے، وہ انسان کے عمل کی وجہ سے، انسان کے گناہوں کی وجہ سے، مسلمان کے گناہوں کی وجہ سے. جس طرح اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، اب دیکھیں کہ زمین کی جو برکتیں ہیں، زمین کی جو برکتیں ہیں وہ بھی گناہوں کی وجہ سے ختم کر دی جاتے ہیں. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا، اگر اہل بستی اور زمین والے ایمان لاتے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، تو پھر ہم زمین و آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں. یعنی زمین سے بھی جو برکتیں ہوتی ہیں وہ بھی، اور آسمان سے بھی جو برکتیں ہوتی ہیں وہ مسلمانوں کے لیے برکتوں کے دروازے جو ہے وہ کھول دیے جاتے ہیں. جس طرح سلف صالحین لکھتے ہیں کہ اس وقت کہ جب زمین کے اوپر عدل تھا، انصاف تھا اور سلف صالحین کا دور تھا، تو گندم کا جو دانہ تھا وہ کھجور کی گٹھلی کے برابر تھا. یہ زمین کی برکتیں ہیں. اور آسمان کی جو برکتیں ہیں، پھر اسی وقت جو ہے وہ بارشیں نازل ہوا کرتی تھیں جب مسلمانوں کو، مسلمانوں کی فصلوں کو بارشوں کی ضرورت ہوتی. پھر اس سردی میں، گرمی میں، موسموں میں ہر ایک چیز کے اندر وہ برکت ہی برکت ہوتی تھی. لیکن آج ہم مسلمان دیکھتے ہیں کہ زمین جو ہے وہ بھی اپنی برکتیں کھو رہی ہے، آسمان بھی، وہ بھی ساری چیزیں جو ہے وہ برکتیں کھو رہی ہیں. کس وجہ سے؟ مسلمانوں کے گناہوں کی وجہ سے. ہم مسلمانوں کے گناہوں کی وجہ سے بما کسبت ایدی الناس، جو ہم نے جو کمایا، ہم نے جو بویا اپنے کردار سے، وہی کچھ ہم کاٹتے ہیں دنیا میں، زندگی میں بھی، آخرت کے اندر بھی. پھر دنیا اور آخرت کی جو برکتیں ہیں وہ گناہوں کی وجہ سے
खत्म हो जाते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, अगर अहले बस्ती और ये दुनिया वाले ईमान लाते हो और हमसे डरते और हमारे कानून को नाफिज करते और उसी पर ज़िंदगी बसर करते, लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ध, फिर हम ज़मीन व आसमान की बरकतों के दरवाजे इन पर खोल देते। एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़इन्नहु ला युनालु मा इंदल्लाह इल्ला बिताअतिही, कि अल्लाह ताला के पास जो नेमतें हैं ज़मीन व आसमान के, मुसलमान इताअत के बग़ैर नहीं ले सकता। यानी नाफरमान हो और फिर अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतों का नज़ूर हो, ये मुमकिन नहीं है, मुस्तहिल है। तो असलम ने इरशाद फरमाया कि ये सब कुछ उस वक़्त जो है मुसलमान हासिल कर सकता है कि जब अल्लाह ताला का ये फरमा बरदार हो। फरमा बरदार नहीं तो बरकतें जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं उम्र में, रिस्क में, इल्म में, अमल में और इताअत के अंदर। यानी आप कह लें कि दीन और दुनिया की सारी बरकतें वो ख़त्म हो जाती हैं। अगर लेनी है तो इताअत की वजह से, वगरना गुनाहों की वजह से कभी भी कोई बरकत नहीं होती। अब जिस तरह एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद है, आप सल्लम ने इरशाद फरमाया यदहबु सालिहून अल अव्वल फल अव्वल, नेक लोग जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगे, व तब का हुसाला कचरा बाकी रह जाएगा, ला युबालिहिमुल्लाहु बाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत को इन लोगों की कोई परवाह नहीं होगी। यानी आहिस्ता आहिस्ता जो नेक लोग होंगे, यदहबु सालिहून अल अव्वल फल अव्वल, जो नेक लोग होंगे वो आहिस्ता आहिस्ता चले जाएंगे अल्लाह ताला के पास, व तब का हुसाला कचरा बाकी रह जाएगा। अब देखिए कचरा जो क्या मतलब, यानी इंसानों को, मुसलमानों को कचरा कहा गया, क्या मतलब? उसका मतलब ये है कि ऐसी मखलूक दुनिया पे रह जाएगी कि जिनको ना अल्लाह की परवाह, ना अल्लाह के अहकाम की परवाह, ना पैगंबर की परवाह, ना अल्लाह के रसूल के अहकाम की परवाह, ना कुरान की, ना इस्लाम की, ना खैर के कामों की, किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं होगी और वो अल्लाह और उसके रसूल के नाफरमान होंगे, फिर ला युबालिहिमुल्लाहु बाला, फिर अल्लाह ताला को भी उन उनकी किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं होगी कि आसमान से बारिशें कब आ रही हैं, ज़मीनों से फसलें पैदा नहीं हो रही, या ज़मीन अपना पानी जो है वो नीचे से नीचे करते चली जा रही, या उस ज़मीन से जितनी जो जरखेज़ी थी, जो निकलना था, जो फसलें उगनी थी वो नहीं उग रही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, व तब का हुसाला, का हुसाला तिशायर अवितम्र, जिस तरह कचरा होता है रद्दी, जो आप ये भी कह सकते हैं रद्दी लोग रह जाएंगे। अब रद्दी लोग क्या मतलब? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कचरा या रद्दी लोग कहा तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि अल्लाह उसके रसूल के नाफरमान टोटली मुकम्मल तौर पर। तो ऐसे लोग रद्दी हैं, उनका वजन नहीं है। इस वजह से कि जो रद्दी लोग हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की परवाह नहीं करते, उनको दुनिया चाहिए तो वो फिर सारा कुछ बेचने को तैयार है, अपना इल्म, अमल, दुनिया, सब कुछ। तो का हुसालत शायर अवित तमर, जिस तरह तमर खजूर है वो रद्दी होती हैं, वो कोई किसी चीज़ के कोई काबिल इस्तेमाल नहीं, या फिर तूड़ी होती है, तूड़ी का एक कचरा होता है, किसी काम का नहीं है। आगे आने वाले जो जुमले हैं, ला युबालिहिमुल्लाहु बाला, अल्लाह ताला को उनकी कोई परवाह नहीं होगी। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, जो मोमिन है, जो ईमान लाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत उन मोमिन, युदाफिउल्लाहु अनिल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला दिफा करता है उन लोगों का जो मुसलमान और मोमिन है। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत को परवाह है उन लोगों की जो मुसलमान और मोमिन, और फिर अल्लाह ताला उनका दिफा करता है। लेकिन अगर ये सिफात नहीं है ज़िंदगी के अंदर, यानी मुसलमान को अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की परवाह नहीं, तो फिर अल्लाह को भी इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अच्छा, उसके बाद इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि असल मोमिन की ज़िंदगी जो है वो दिल के ज़िंदा होने के साथ है। अगर दिल जो है वो मरबूत है,
अपने खालिक के साथ, अपने मालिक के साथ, अल्लाह और उसके रसूल के साथ उसका ताल्लुक जो है वो वाबस्ता है। ताल्लुक अच्छा है तो फिर ये जिंदा भी है दुनिया में भी और इसका दिल भी जिंदा जिंदा है। अगर अल्लाह और उसके रसूल को नहीं जानता और इस्लाम और दीन की उसको किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं, तो इसका दिल मुर्दा है, मतलब ये जिंदा होते हुए भी ये मुर्दा है, फिर इसके जीना या मरना कोई हैसियत नहीं रखता है। और फिर इंसान का दिल आपको पता है मरता कब कब है, जब गुनाहों की कसरत हो, चाहे वो सगीरा हो या कबीरा। जिस तरह आप देखें कि शरीयत ने मुसलमानों को हुक्म दिया है कि कोई काम करें बगैर बिस्मिल्लाह के ना करें, कोई जो भी जायज़ काम है बिस्मिल्लाह के साथ उसको उसकी इब्तिदा करें। आप खाते हैं, आप पीते हैं, आप पहनते हैं, आप कोई काम जायज़ करते हैं बिस्मिल्लाह के साथ करते हैं। क्या मतलब? मतलब ये कि शैतान को उसको कोई तदख्खुल ना हो उस काम में, और अल्लाह का नाम जब होगा तो फिर उसके साथ जो है वो बरकत वाबस्ता हो जाती है, चाहे वो उम्र है, चाहे रिज्क है, चाहे इल्म है, चाहे अमल है, चाहे इताअत है, चाहे वो खाना है, चाहे वो पीना है, कोई भी काम है, जायज़ काम है, बिस्मिल्लाह पढ़ता है। हत्ता के मुसलमान नस्ल को बढ़ाने का जो काम करता है उसमें भी ये है कि बंद मुसलमान को आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ के जो है वो सारे काम करता है। बरकर नस्ल के यानी बढ़ाने की इब्तिदा के अंदर भी उसको ये सारा काम करना है अल्लाह के नाम के साथ, जो जायज़ काम है अल्लाह का नाम लेकर, क्यों? उसमें बरकत पैदा होती है। तो अगर बिस्मिल्लाह ना हो तो फिर आप सल्लम ने इरशाद फरमाया वो काम दुम कटा है, बेबरकता है, उसमें कि उसके अंदर बरकत नहीं है। अच्छा, गुनाहों की जो सबसे आप समझ लें एक कभी तरीन जो असर पड़ता है ना गुनाहों का, जो असर है जो इंतहाई कभी तरीन संगीन तरीन है, वो चंद चीज़ें हैं। सबसे पहले उम्र, उसके बाद रिस्क, उसके बाद अमल, उसके बाद आप समझ लें इताअत। ये चंद चीज़ें ऐसे जे गुनाहों का जो असर इन चीज़ों पर इंतहाई संगीन तरीन है। गुनाह करेगा तो हर एक चीज़ से बरकतें ख़त्म हो जाएंगी। आप देखें आज हम मुसलमान देखते हैं कि पीछे अपनी ज़िंदगी में देखें कितने नेक अमल किए, कुछ भी पता नहीं चलता है। और ये बात भी याद रखें, बरकत कसरत का नाम नहीं है, बरकत सिर्फ कसरत का नाम नहीं है कि मतलब हम ये समझें कि ढेर लगे हुए हूँ, मैं 10 रुपये रात को रखूँ और सुबह जो उठूँ वो 100 रियाल बना हुआ हो, ठीक है, हम इसको बरकत समझ, यानी तादाद जो है हम उसको समझते हैं कि ये बरकत हो गई, हमने एक रखा तो 5 बन गया, 5 रखे तो 6 बन गया, 6 है तो 8 बन गया, 10, 20, 100, ये बरकत है। बरकत ये सिर्फ इसको बरकत नहीं कहते, बरकत का असल मकसद और असल मकसूद मतलूब ये है। मसलन मैं आपको मिसाल दूँ, बकरी जो है वो हलाल जानवर है और कुत्ता जो है वो हराम जानवर है। अब देखिए बकरी रोज़ाना कितना ज़िबा होती है, होटलों में, शादी ब्याह में, सुबह शाम, दिन रात, मजालिस में, महफलों में, होटलों में, और पता नहीं कहाँ कहाँ ये ज़िबा हो रहा है जानवर रोज़ाना की बुनियाद पर। लेकिन बकरी बच्चे कितने देती है? 1 या 2, ज़्यादा अगर वो तादाद हो 3 या 4, इल्ला इल्ला कलील। लेकिन कुत्ते को देखें कि उसका जो वो जानवर है वो पैदा कितना करता है, कम अज कम 8 से लेकर आप 12 तक चले जाएं, और फिर वो ज़िबा कितना होता है? कुछ भी नहीं होता है। इसके बावजूद भी तादाद दुनिया में किस चीज़ की, रेवड़ किसके ज्यादा है? वो बकरी के हैं, वो हलाल जानवर है, बरकत है। मुसलमान ये सोचता है बरकत ये है कि मेरी जो गिनती है वो बढ़ती जाए, नहीं। मसलन एक बंदे को 1000 रियाल तनख्वाह मिलती है, उसकी तनख्वाह के अंदर बरकत यह है कि उसके सारे मसरूफात खर्चे भी हो जाते हैं, इसके बावजूद भी 500 रियाल बचा के रखता है, ये बरकत है। बरकत तो ये यानी अल्लाह ताला की तरफ से उस मुसलमान के ऊपर किसी चीज की कोई तकलीफ भी नहीं, बच्चे भी सेफ, बीवी भी सेफ, माँ बाप की खिदमत कर रहे हैं और हलाल रिस्क भी कमा रहा है और पैसे बच भी रहे हैं और बच्चे भी खा रहे हैं, महीना पूरा गुजर गया, 500 भी बच गया, ये अल्लाह ताला की तरफ से बरकत है। लेकिन दूसरे को देखे 5000 रियाल तनख्वाह लेता है और 15 दिन गुजरने के बाद वो मकरूज है,
उसके आप देखेंगे फिर अमराध हैं, फिर बीमारियां हैं, फिर ख्वाहिशात, पता नहीं क्या क्या कुछ होता है, और 5,000 वाला पूरा महीना अपनी तनख्वाह से नहीं गुजार सकता। ये बरकत है। एक औलाद है यानी बेटे हैं उसके, बेटों के उनकी उम्र में उनकी जिंदगी, बरकत क्या है? बरकत ये है औलाद के अंदर कि वो वालदैन की नाफरमानी खिदमत गुजार है और फिर उनके लिए दुआएं करती है औलाद, माँ बाप की खिदमत करती है, वो अल्लाह और उसके रसूल के फरमा बरदार बने हैं, ये बरकत है औलाद की। लेकिन अगर नाफरमान है और फिर गुनाहगार हैं और फिर वो सारे कभी काम, वो जराएं, वो सारा कुछ करते हैं, ये बेबरकती है, औलाद की बेबरकती है। इंसान की जिंदगी के अंदर बरकत यह है, यानी उम्र में बरकत यह है कि उसकी सारी की सारी उम्र 24 घंटे दिन रात उसके अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लग रहे हैं, और रोजाना वो कोई नया काम, कोई नया नेकी का काम करता चला जाता है, कोई नई चीज सीखता चला जाता है इस्लाम के, कुरान और हदीस की। ये उम्र में बरकत है, उसको पता चलेगा कि क्या क्या हो रहा है। लेकिन अगर उम्र वो दूसरे रास्ते पर लग रही है, फिर वो बंदा 50 साल की उम्र में देखता है पीछे, मैंने तो कोई नेक काम किया ही नहीं। अमल में बरकत यह है कि उसको आसानी मिलती है सुबह शाम दोपहर, और वो लगा हुआ है अल्लाह ताला की इताअत में, उसके लिए इताअत के रास्ते आसान कर दिए जाते हैं, ये बरकत है। लेकिन दूसरी तरफ बेबरकती क्या है? उम्र भी बहुत ज्यादा, माल भी बहुत ज्यादा, फरावानी और वक्त भी बहुत ज्यादा, सेहत भी बहुत ज्यादा, लेकिन खैर का काम करने की तौफीक नहीं, बेबरकती। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को गुनाहों से महफूज फरमाए, और हम सब मुसलमानों को अल्लाह और उसके रसूल का फरमा बरदार बनाए, और हमें इस्लाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।